हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शफाक और इस वीडियो में आज हम बात करेंगे एलर्जी या जिसमें आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नज़ला ज़ुकाम बहुत ज़्यादा रहता है, आँख से नाक से आपके पानी बहता रहता है। तो इसकी बहुत ही इफ़ेक्टिव सिम्टम बेस्ड होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताऊंगा। ये जो मेडिसिन हैं इनके सिम्टम के हिसाब से अगर आप यूज़ करेंगे तो बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। वीडियो आप ये पूरा देखें और इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे जो भी वीडियो अपलोड किया जाता है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंचता रहेगा। दोस्तों, एलर्जिक रिएक्शंस होना या एलर्जी होना जिसमें बहुत ज़्यादा छींके, नज़ला ज़ुकाम, आँख नाक से पानी बहना, तो इसकी बहुत ही इफ़ेक्टिव जो होम्योपैथिक मेडिसिन्स मैं आपको बता रहा हूँ उसके सिम्टम के हिसाब से अगर आप इन मेडिसिन्स को लेंगे तो बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट मिलेंगे। इसमें जो पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है एकोनाइट 30। एकोनाइट को आपको 30 पोटेंसी में लेना है। अगर आपको जो है छींकें बहुत ज़्यादा आती हैं, जब आप अंदर गर्म कमरे में से बाहर ठंड की तरफ आते हैं या कोई बाइक पे चलते हैं, जब मौसम में थोड़ा चेंज होता है, गर्मी से ठंड की तरफ अगर आप जाते हैं, ठंडी हवा से जब आपका कांटेक्ट होता है तो उस टाइम अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, आँख से नाक से जो है पानी बहने लगता है और खांसी भी होने लगती है, तो इस तरह की अगर कंडीशन होती है तो एकोनाइट 30 को आपको 2-2 घंटे के गैप से लेना है, या आप इस तरह से ले सकते हैं दिन में 4 बार इसको आप लेंगे। 2-3 दिन लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट इस मेडिसिन से मिलेंगे। इसके बाद जो दूसरी होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम का जो मेन सिम्टम है वो उसमें आपको बहुत ज़्यादा नज़ला ज़ुकाम, छींके आना और जो आपका आँख से और नाक से जो पानी बहता है उसके साथ में आपको आँख में या नाक में बहुत ज़्यादा जलन होना, आपको बहुत ज़्यादा जो है बेचैनी, घबराहट होना, एंग्जाइटी होना, उसके अलावा बहुत ज़्यादा प्यास लगना, इस तरह के अगर सिम्टम्स होते हैं, आपको एलर्जी रहती है, बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नज़ला ज़ुकाम आपको बहुत ज़्यादा रहता है और आपकी आँख में और नाक में बहुत ज़्यादा जलन आपको महसूस होती है, बहुत ज़्यादा आपको प्यास लगती है, तो आर्सेनिक एल्बम जो है होम्योपैथिक मेडिसिन 30 पोटेंसी में सुबह, दोपहर, शाम दिन में 3 बार आप यूज़ करेंगे, बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है जो एलर्जिक रिएक्शंस में बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही इफ़ेक्टिव है वो है जेलसीमियम। जेलसीमियम को भी आपको 30 पोटेंसी में लेना है। अगर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और छींकों के साथ अगर आपकी बॉडी में पेन रहता है, आपको कोल्ड सेंसेशन रहता है, रीढ़ की हड्डी में ठंडापन आपको महसूस होता है, आपको बहुत ज़्यादा चक्कर आना और उसके अलावा बहुत ज़्यादा आपको कमज़ोरी महसूस होती है और आपका जो है मेंटली भी अगर आप वीक महसूस करते हैं, आपका जो नर्वस सिस्टम है वो वीक है, तो जेलसीमियम 30 बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। इसकी 2-2 बूंदें सुबह, दोपहर, शाम दिन में 3 बार लेंगे तो बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट आपको मिलेंगे। इसके बाद नेक्स्ट और जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है एलियम सीपा। एलियम सीपा को भी आपको 30 पोटेंसी में लेना है और इसका जो सिम्टम होता है वो एकोनाइट से थोड़ा उल्टा होता है, अपोजिट होता है। इसमें आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, लेकिन ये छींकें जब आप बाहर ठंडी हवा में से अंदर गर्म कमरे में जाते हैं और उस टाइम पर आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, बहुत ज़्यादा आपकी आँख से नाक से पानी बहने लगता है, खांसी या आपके गले में जो है आपको महसूस होता है किसी तरह की कोई परेशानी महसूस होती है और जब आप बाहर आते हैं कमरे से तो आपको आराम महसूस होता है। इस तरह के अगर सिम्टम्स होते हैं तो एलियम सीपा 30 पोटेंसी में 2-2 बूंदें दिन में 3 बार लेंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट आपको मिलेंगे। तो दोस्तों, ये मैंने आपको कुछ बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन्स बताई। अगर आपको एलर्जी रहती है, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नज़ला ज़ुकाम, खांसी बहुत ज़्यादा आपको रहती है और आप परेशान रहते हैं, तो अपने सिम्टम के हिसाब से आप इनमें से कोई एक मेडिसिन सेलेक्ट करें और उस मेडिसिन को आप लेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह से आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो क्योर होगी। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। बाय, थैंक्स एंड टेक केयर।